नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल मिलन एक्यूप्रेशर थेरेपी में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक ऐसा मैजिक पॉइंट बताने जा रहा हूं जो आपके खांसी को तत्काल स्टॉप कर देगा। चाहे वो किसी भी तरह का खांसी हो, पुराना खांसी हो, नया खांसी हो, कफिंग वाला खांसी हो या सूखी खांसी हो, अथवा लगातार खांसी आ रहा हो, चाहे किसी प्रकार का खांसी हो, उसमें बहुत ही बढ़िया ये काम करेगा। कभी कभी होता है गले में खराश जैसे होने लगता है, खराश की वजह से आदमी खांसने लगता है। कभी कभी होता है कि ऐसे लगता है गले में कुछ खुजली टाइप हो रहा है। इन सभी खांसी में ये बहुत ही बढ़िया काम करेगा एक्यूप्रेशर पॉइंट। ये चाइनीज एक्यूप्रेशर का कंसेप्टिंग वेसल का पॉइंट है। ये कंसेप्टिंग वेसल का 22 नंबर वाला पॉइंट है जो बहुत ही बढ़िया खांसी के लिए काम करता है। इस पॉइंट का लोकेशन हम आपको बता रहे हैं तथा इस पे कैसे हम अप्लाई करेंगे मेथी का दाना। इस पर बेओल मैग्नेट से हम सेडेट भी कर सकते हैं अथवा मेथी का दाना लगाकर भी बहुत बढ़िया रिजल्ट पा सकते हैं। तो आइए हम बताते हैं इसका लोकेशन और किस तरह से ये हम अप्लाई करेंगे मेथी का दाना अथवा मैग्नेट। ये एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे लेफ़्ट हैंड में होगा, सिर्फ लेफ़्ट हैंड में, और ये थम्स में आएगा। थम्स के फर्स्ट सेकंड वाले जॉइंट पर आएगा। ये आप देख रहे हैं बात यानी पित्त वाले जॉइंट पर आएगा। ये काला सा जो पॉइंट देख रहे हैं ये है CV22। ये लोकेशन है। बिल्कुल आप दोनों साइड से मिडल कर लेंगे, मिडल में ही ये जॉइंट पर आएगा CV22। इस पर एक मेथी का दाना लगाएंगे अथवा बेओल मैग्नेट से आप सेडेट कर सकते हैं। अगर आपके पास बेओल मैग्नेट नहीं है तो आप मेथी का दाना भी लगा करके बहुत ही अच्छा लाभ ले सकते हैं। तो आइए हम बताते हैं मेथी का दाना कैसे लगाएंगे। इसके लिए आप एक पेपर टेप लेंगे मेडिकल स्टोर से, और इस पेपर टेप में से आप थोड़ा सी पट्टी काटेंगे और इस पर एक मेथी का दाना आप लगा देंगे। ये देखिए, ये एक मेथी का दाना आप लगा देंगे और इस मेथी के दाने को आप इस वाले पॉइंट पर, जो ये पॉइंट लगा है, इस पर बिल्कुल लगा देंगे। इस तरह से आप लगा देंगे और इसको कम से कम 2 मिनट आप इस पर प्रेस करेंगे, दाबेंगे इस तरह से। ये आपको शाम को लगाना है, शोम निकाल देना है, अथवा दिन में आ रहा है तो दिन में भी लगा कर सकते हैं। कम से कम 6 से 8 घंटा लगाएंगे इसको दिन में। रात में भी लगाना चाहें तो आप रात को सोते समय लगा लीजिए और सुबह में इसको निकाल दीजिए। या तो आप इसके लिए एक इंची का पेपर टेप ले लेंगे, मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा बहुत ही आसानी से 1 इंची वाला पेपर टेप। इसका भी एक टुकड़ा कर लेंगे छोटा सा, और इस पर कुछ मेथी के ज़्यादा से दाने होंगे, इस तरह से लगा लेंगे। आप ये देख रहे हैं पट्टी पर मेथी के दाने कैसे लगे हुए हैं। इस तरह से लगा करके और इस पॉइंट पर लगा देंगे। ये रहा, ये पूरा हम लगा देंगे इस पर। ये CV22 के साथ साथ में और भी जितने पॉइंट्स आते हैं कुछ गले के, उन सब पे प्रेशर डालेगा और ये बहुत ही बढ़िया काम करेगा। आपका किसी भी तरह का खांसी आ रहा है और आपको कोई भी दवा, कोई भी सिरप पीने से तत्काल आराम नहीं मिल रहा है अगर, तो आप इस पॉइंट को लगाइए और देखिए तुरंत आपको रिजल्ट मिलेगा। तुरंत खांसी आपका स्टॉप हो जाएगा। एक तरह से कहा जाए तो ये खांसी का समझिए रामबाण पॉइंट है। इसको लगाने के 5 से 10 मिनट के बाद में आप खुद देखेंगे रिजल्ट इसका कि कितना प्रभावशाली है ये। तो इस एक्यूप्रेशर के माध्यम से हम अपना भी ठीक कर सकते हैं, अथवा अगल बगल अथवा किसी छोटे बच्चे में भी अगर खांसी हो रहा है या बड़ों में हो रहा है, किसी को भी हो रहा है, आप स्वयं उसको लगा करके उसको खांसी से तत्काल रिलीफ दिला सकते हैं। ये एक्यूप्रेशर का बहुत ही बढ़िया पॉइंट है CV22। अगर आपको विश्वास ना हो तो इस पॉइंट को लगाकर किसी भी खांसी वाले पेशेंट पे अथवा कोई भी अगल बगल हो जिसको खांसी लगातार आ रहा है, आराम नहीं मिल पा रहा है, तो उसको लगा करके आप देख सकते हैं। ये 100% गारंटेड पॉइंट है, खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया पॉइंट है। बस इस तरह से मेथी का पट्टी आप 1 इंची का टेप लेंगे और इस तरह का मेथी का पट्टी आप लगाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।